अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अल्लाफ गोट फार्म। मैं हूं आपका होस्ट शेख रूहान। सर्दियों में बहुत सारे दोस्त कंप्लेंट करते हैं कि उनके जानवर डाउन हो जाते हैं। सर्दी है और खुराक की कमी की वजह से या सब्ज़ चारा दोस्त इस्तेमाल करते हैं, उसकी वजह से जानवरों में देखा जाता है कि जानवर कमज़ोर हो जाते हैं। तो कोशिश किया करें बकरियों से की सेहत बरकरार रखने के लिए, चाहे सर्दी हो या गर्मी हो, उनके आगे वाफर मिकदार में चारा दस्तयाब हो। जब जानवर अपनी मर्ज़ी से आज़ादी के साथ पेट भर के खाना खाए और आराम करे। जानवर को खुराक की जहाँ पे किल्लत होती है, खुराक की कमी होती है या खुराक के लिए जानवर को स्ट्रगल करनी पड़ती है, तो फिर मौसम की जो शिद्दत है वो डबल अटैक करती है और जानवर कमज़ोर होते हैं।